Hari bol Hari Hari bol bhai re Hari bol Hari Hari bol bhai re Hari naam ani ভৌডাঙ্গ নিতারি রে হরি নাম আনি আছে ভৌডাঙ্গ নিতারি হের মোদের দুঃখ দেখে দে মোদের দুঃখ দেখে আয় হরি নাম আনি আছে ভাই মোদের দুঃখ দেখে রে হরি নাম আনি আছে মোদের দুঃখ দেখে রে হরি নাম বিনা জীবে অন্য ধন নাই রে হরি নাম বিনা জীবে অন্য ধন নাই রে বড় পাপী ছিল রে বড় পাপী ছিল জগাই মা ধারি দু ভাই বড় পাপী ছিল রে জগাই মা ধারি দু ভাই বড় পাপী ছিল রে হরি নাম শুদ্ধ হল জগাই মা ধারি রে হরি নাম শুদ্ধ হল জগাই মা ধারি আয় হরি বল হরি হরি বল ভাই রে হরি হরি বল ভাই রে হরি নাম আনি আছে গৌরাঙ্গ নিতারি রে হরি নাম আনি আছে গৌরাঙ্গ নিতারি রে আয় আমি আমার বলে রে আমি আমার বলে রে মিছে মায়াবদ্ধ জীব আমি আমার বলে রে মিছে মায়াবদ্ধ হইয়ে আমি আমার বলে রে মিছে মায়াবদ্ধ হইয়ে জীবন কাটাই রে মিছে মায়াবদ্ধ হইয়ে জীবন কাটাই রে আয় হরি বল হরি হরি বল ভাই রে হরি বল ভাই রে হে হরি নাম আনি আছে গৌরাঙ্গ নিতারি রে
নাম আনিয়াছে গৌরাঙ্গ নিতাই আয় আশার শেষ নাহি রে আশার শেষ নাহি রে আশার শেষ নাহি রে আশার শেষ আশা বসে ঘুরে ঘুরে আশার শেষ নাহি রে আশা বসে ঘুরে ঘুরে আশার শেষ নাহি রে আশা বসে ঘুরে ঘুরে আর কোথা যাই রে আশা বসে ঘুরে ঘুরে আর কোথা যাই আয় হরি বল হরি বল হরি বল ভাই রে হরি বল ভাই হরি নাম আনিয়াছে গৌরাঙ্গ নিতাই রে হরি নাম আনিয়াছে গৌরাঙ্গ নিতাই আয় নিরাশত সুখে রে নিরাশত সুখে রে হে নিরাশত সুখে রে নিরাশত হরি বল দেয় রে ভাই নিরাশত সুখে রে হরি বল দেয় রে ভাই নিরাশত সুখে রে হরি বল দেয় রে ভাই আশার মুখে সাই রে হরি বল দেয় রে ভাই আশার মুখে সাই আয় হরি বল হরি বল ভাই রে হরি হরি বল ভাই হরি নাম আনিয়াছে গৌরাঙ্গ নিতাই রে হরি নাম আনিয়াছে গৌরাঙ্গ নিতাই শুদ্ধ সত হরে রে শুদ্ধ সত হরে শুদ্ধ সত হরে রে শুদ্ধ সত ভোগ মোক্ষ মাংস ছাড়ি শুদ্ধ সত হরে রে ভোগ মোক্ষ মাংস ছাড়ি শুদ্ধ সত হরে রে ভোগ মোক্ষ বাঞ্ছা ছাড়ি হরি নাম গাই রে ভোগ মোক্ষ বাঞ্ছা ছাড়ি হরি নাম গাই রে হে হরি বল হরি হরি বল ভাই রে হরি বল হরি বল ভাই রে হরি নাম আনিয়াছে গৌরাঙ্গ নিতাই রে হরি নাম গৌরাঙ্গ নিতাই
तुच्छ फले दे प्रयास छेड़े रे तुच्छ फले दे प्रयास छेड़े रे तुच्छ फले दे प्रयास छेड़े रे तुच्छ फले दे प्रयास नाचे ये यो नामे रघुने तुच्छ फले दे प्रयास छेड़े रे नाचे ये यो नामे रघुने तुच्छ फले दे प्रयास छेड़े रे नाचे जे यो नामे रघुने ओ सब फल पाई रे नाचे जे यो नामे रघुने ओ सब फल पाई रे आय हरि बल हरि हरि बल भाई रे हरि बल हरि हरि बल भाई आ हरि नाम निया छे गौडांग निधारि रे हरि नाम आनिया छे गौडांग निधारि नामेर बालाय छेड़े रे नामेर बालाय हे नामेर बालाय छेड़े रे नामेर बालाय विनोद बोले जाई लईये नामेर बालाय छेड़े रे विनोद बोले जाई लईये नामेर बालाय छेड़े रे विनोद बोले जाई लईये नामेर बालाय रे याई लजे नामे दबालाई रे हे हरि बल हरि बल भाई रे हरि बल भाई हरि नाम आनिया छे गौरांग नीतारी रे हरि नाम गौरांग हे हरि बल हरि बल भाई रे हरि बल Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nitai Gaur Hari Bo Hari Bo Hari Bo Hari Bo Nitai Hari Bo Hari Bo Jaya Krishna Balaram Jaya Krishna Balaram Krishna Balaram Jaya Krishna Balaram Jaya Radha, Sham Sundar Radha, Sham Sundar Radhe. Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Hari Bol.
Prabhupada, Prabhupada, Prabhupada. Idai Gaura Hari Brahmanande, Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namastityam Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasvatim Vyasam Tato Jajamudire Nashtaprayeshu Bhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Uttama Shloke Bhaktira Bhavati Naishtake Jai Shri Krishna Chaitanya Abho Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. हम लोग आज से आज को पकड़ करके तीन दिन भगवान के महान भक्त श्री गौरांग महाप्रभु के पार्षद श्री रूप गोस्वामी कृत जो नाम स्तोत्र है जिनको नामाष्टकम भी कहा गया है तो इन नाम स्तोत्र के अनुसार भगवान नाम की महिमा के विषय में श्रवण कीर्तन करेंगे। सो जैसे हम लोग उन नाम की महिमा का श्रवण करने जा रहे हैं तो सबसे पहले उन गौरांग महाप्रभु और नित्यानंद प्रभु का नाम लेना चाहिए जैसे हम लोग कीर्तन कर रहे थे। तो इस कीर्तन का थोड़ा सारांश देख करके हम लोग आगे बढ़ते हैं। इस कीर्तन में श्री भक्तिविनोद ठाकुर जो महान भक्त कवि है और हमारे समुदाय के आचार्य है तो वो कहते हैं हरिबल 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 भाई रे हरिनामानिया छे गौरांगनिताई रे। तो कहते हैं भाई आप लोग केवल हरिनाम का कीर्तन कीजिए हरिनाम का कीर्तन कीजिए सदैव हरिनाम गाइए क्योंकि ये हरिनाम गौरांग महाप्रभु और नित्यानंद प्रभु उनको यहाँ लेकर के आए हैं। गोलोकेर प्रेम धन हरिनाम संकीर्तन ये यहाँ का वस्तु नहीं है ये गोलोक का वस्तु है। श्री कृष्णचंद्र ने बहुत कृपा करके उन गौरांग रूप में आकर के हम लोग को ये हरिनाम दिया है। इसलिए भक्तिविनोद ठाकुर अत्यंत वो विनीत भाव से कहते हैं कि हे भाई आप लोग हरिनाम लीजिए। क्यों बोलते ये क्यों गोलोक से इधर ये लोग लेकर के आए हैं। बोले मोदेर दुख देखे रे मोदेर दुख देखे बोले हमारा दुख देख करके इन दुख से बहुत शीघ्र त्राण प्राप्त करने के लिए निस्तार प्राप्त करने के लिए श्री गौरांग महाप्रभु इनको लेकर के आए हैं। भक्तिविनोद ठाकुर लिखते हैं कि हरिनाम बिना जीवेर अन्य धन नाई कहते हैं कि हरिनाम के बिना इस संसार में जीव का कोई असली धन है ही नहीं। जो भी जीव के पास धन संपत्ति है वो तो यहाँ का यहाँ रहने वाला है लेकिन ये जो हरिनाम रूपी धन है
वो वास्तव में जीव के साथ जाने वाले वस्तु है। इससे जिनको साथ ले जाना है तो उनको अर्जन करना चाहिए ना। भक्तिवर ठाकुर बता रहे हैं कि हे भाई, आप लोग ये समझिए कि हमारे पास और कोई धन नहीं है, केवल धन है तो ये हरि नाम है। और मेरा भाई भी इसको गाई है, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, खर्चन फूटे छोर न लूटे, बाटत बढ़त सबायो, आयो जी मैंने राम रतन धन। जो जो भक्त हो गए हैं केवल हमारी परंपरा में ही नहीं और परंपरा में जहाँ कहीं भी भक्त हुए हैं तो वो लोग अवश्य उन नाम की महिमा को गाते हैं, अपने कीर्तन में, अपने कवित में या अपने प्रवचन में वो नाम की महिमा को गाए बगैर वो भक्त रह नहीं सकते। अगर भक्त है तो वो गाएगा ही गाएगा नाम की महिमा को। भक्तिनोद ठाकुर कहते हैं कि आप लोग के लिए यही वास्तव में धन है, उनको जितना हो सके व्यक्ति को बटोर लेना चाहिए, जितना हो सके बटोरिए उनको। इससे जो धन्य भाग्य व्यक्ति संसार में वही है जो इस धन को बटोर रहे हैं, वो सबसे बड़ा भागी जीव है। भक्तिनोद ठाकुर कहते हैं कि इन हरिनाम का बल देखिए क्या बल है। वो कहते हैं बड़ो पापी छिलो रे बड़ो पापी छिलो, ये सबसे बड़े पापी जगाई और मधाई कहते हरिनाम शुद्ध है लो जगाई मधाई रे। इतने बड़े पापी होकर के भी केवल हरिनाम के बल से, महाप्रभु की कृपा से वो तुरंत उनका हृदय शुद्ध हो गया। तो बोलते हैं कोई कहेंगे कि नहीं उस टाइम तो महाप्रभु थे, उनके आशीर्वाद से वो मुक्त हो गए। आज भी महाप्रभु का आशीर्वाद हमारे साथ है, जो कोई भी व्यक्ति उनके द्वारा स्थापित उन हरिनाम का आश्रय करता है, समझ लीजिए कि महाप्रभु का जितना हाथ है उनके ऊपर है। तो खुल करके चैतन्य चेतामृत इत्यादि उन महान ग्रंथों में और हमारी परंपरा के जो जितने भी आचार्य महाप्रभु के बाद हुए उन्होंने खुल करके ये बात को कहा है। पता नहीं हमारी समझ में इस नाम की महिमा क्यों नहीं आती है। वस्तुत तो हम लोग नाम की महिमा को अगर समझे होते थे तो निरंतर नाम मुख से निकलना चाहिए। महिमा अगर समझने वाले व्यक्ति वो निरंतर वो रुकेगा नहीं, उनकी जीभ रुकेगी नहीं हरिनाम गाते हुए, हरिनाम का जप करते हुए। लेकिन ये नहीं हो रहा है, उसका अर्थ हमारे हृदय में उन नाम की महिमा नहीं है। तो इन महिमा को थोड़ा टटोलने के लिए इन सब साधु वाक्यों को हम लोग दो तीन दिन गाएंगे, कभी कीर्तन गाएंगे तो फिर पुनः उनके द्वारा रचित श्लोकों का रचना में हम जा करके उनको देखेंगे कि किस प्रकार ये हरिनाम की महिमा है। जो शास्त्र के साथ उन लोग ने, साधु कभी शास्त्र के अलावा नहीं बोलते हैं, तो उन शास्त्र वचन को कोट करते हुए हरिनाम की महिमा जो अद्भुत गाई है उन महिमा को हम लोग श्रवण करेंगे। तो कहते बड़ा पापी छिलर है, तो बहुत बड़े पापी होने के बावजूद भी केवल हरिनाम शुद्ध है लो, केवल नाम के बल से वो शुद्धि प्राप्त किए। लेकिन कहते मिछे मायाबद्ध है आमी आमार बले रे, लेकिन फिर भी मायाबद्ध जीव इतना जानते सुनते हुए, जैसे हमारे जैसे हम लोग जानते हैं महिमा को, नाम की महिमा को, और कुछ लेते भी है क्योंकि दीक्षा शिक्षा ले लिए हैं, इसलिए कुछ माला तो वो करना ही है, एनी हाव करना है, भले मरते हुए करे या कुछ भी करे रोते हुए लेकिन करना है उनको, वो भी बहुत अच्छा है। किसी भी प्रकार नाम को लिया जाए वो वस्तु तो धन्य है, लेकिन अगर उनकी महिमा समझते हुए और नाम को अगर गाया जाए महिमा के साथ, चित्त में महिमा स्फुरित हो और नाम गान जीव के ऊपर है, वो तब तो जो उनका फल निकलता है वो अद्भुत फल है।
लेकिन भक्तिविनोद ठाकुर कहते हैं कि बीच में आमी आमार बले रे, आमी आमार बले रे, ये तो मैं हूँ और ये मेरा है, वो कहने में ही जीव ऊपर नहीं आता है। संसार को दिखाने के लिए मेरा परिवार है, ये हमारा है, या हमने खरीदा है, यह है वह है, तो ये हम, मैं और मेरा। लेकिन ये तो मिच्छे मायाबद्ध है, ये जीवन का ताई रे, मायाबद्ध जीव का ऐसे ही मैं और मेरे में पूरा जीवन कट जाता है। क्या दुर्भाग्य है, दुर्दैव मिदृश्यम यह जानी न अनुराग। चैतन्य देव कहते हैं ये मेरा बहुत बड़ा दुर्भाग्य है कि भगवान वो जीव का वस्तुत प्रतिनिधित्व करते हुए कहते हैं, वो तो साक्षात भगवान है, स्वयं भगवान, लेकिन हमारे पक्ष में वो बोलते हैं कि दुर्दैव मिदृश्यम यह जानी न अनुराग। ये भगवान आपने इस नाम को इतना सरल और अपने शक्ति से संपन्न बना दिया है, लेकिन मेरा दुर्दैव इससे भी तगड़ा है, दुर्भाग्य। क्या तो बोले, आमी आमार बोले जीवन कटाई रे, तो मैं हूं और ये मेरा है, बस उसी में व्यक्ति का जीवन कट जाता है। और ये अद्भुत समय जो हमारे हाथ में है, वो नाम धन को एकत्रित किए बगैर ऐसे ही चला जाएगा। इसलिए कहते हरि बल हरि बल हरि बल, ये भाई आप हरि नाम उच्चारण करो, हरि नाम उच्चारण करो कहते हैं, तो बोले नहीं हमारे पास कुछ ना कुछ आशा तो है ना। बोले कहते आशार शेष नहीं रे, आशार शेष, अरे तुम कितनी आशा करोगे, आशा का कोई शेष होने वाला, एक के बाद एक के बाद एक, जैसे हिमालय में शिखरों का कमी नहीं है, उसी प्रकार आशा का कमी एक के बाद एक उठता रहेगा। नहीं, हिमालय चढ़ने वाला सोच बस ये आखिरी आखिरी टूप है, ऊपर जाएंगे तो एक दूसरा एक तीसरा, ऐसे जो जीव के हृदय में जो आशा है, इस संसार भोग की इच्छा लालसा, उनको आशा बोलते हैं। बोले आशार शेष नहीं रे, आशार शेष नहीं, जो ना आशा वश्य घूरे घूरे आर कोथा जाई रे, मतलब वही कुंठ काय को जाएगा, वो आशा के पीछे घूमते हुए वो वहीं वापस आएगा जहाँ से वो गया है, इस संसार में वो वापस आएगा। क्यों, वो आशा लेकर के गया है, उन भौतिक आशा को पूर्ति के लिए भौतिक संसार में वापस आएगा। बल्कि हरिनाम धन जो ले लेते हैं, वो तो गोलोकेर प्रेम धन, वो यहाँ रहते हुए उन गोलोक के प्रेमियों के सदृश भगवान में प्रेम अंत हो जाएगा, भगवान में प्रेमवान हो जाएगा, अगर इस धन को वो लोग बटोरेंगे तब। लेकिन कहते हैं कि ये वस्तु तो आशा जो है वो छूटती नहीं है, इसलिए कहते निराशत सुखे रे भाई, निराशत सुखे, अगर निराशी हो जाए कोई व्यक्ति, आशा जिनको नहीं है, ऐसा व्यक्ति हो जाए तो सुख से ये हरिनाम गा सकता है। भक्तिविनोद ठाकुर कहते हैं, वो कहते हरि बोले दियो भाई आशार मुखे साई रे, बोलते हे भाई आप लोग हरि बोल करके उन जो आशा है ना, वो आशा का मुख काला कीजिए, वो जाए आपके पास से। वो जो कोई हरिनाम लेता है उनके चित्त से ये आशा वासनाएं धीरे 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 खत्म हो जाती है। भक्तिविनोद ठाकुर कहते हैं कि निराशत सुखे रे भाई, निराशत सुखे, जब कोई इस प्रकार निराशिक रहते हुए हरिनाम गाता है तो शुद्ध सत्व है रे, तत्काल उनका चित्त जो है वो शुद्ध होना प्रारंभ करेगा। शुद्ध सत्व है रे, शुद्ध सत्व है, भोग मोक्ष वांसा छाड़ी हरि नाम गाय रे। अगर कोई व्यक्ति इन भोग मोक्ष की इच्छा को त्याग करके उन हरिनाम गाता है तो उनके लिए क्या कहना, वो तत्काल उनका चित्त इससे शुद्ध हो जाएगा। शुद्ध सत्व है रे तो बोले लेकिन फिर भी खाने पीने के लिए तो कुछ ना कुछ चाहिए, केवल हरिनाम लेकर के बैठेंगे, खाना कहाँ से आए,
आएगा, इधर भी कूपन के लिए 40 रुपया लगता है, तो कुछ न तो कहते हैं तुच्छ फलेर प्रयास छेड़े रे। इन प्राकृत धन को या धन संपत्ति पैसा के लिए ये तुच्छ प्रयास को छोड़ दीजिए। क्यों? तो कहते नाचे जेवो नामेर गुणे वो सब फल पाई रे। अरे केवल खाना ने रोटी कपड़ा मकान ना, केवल हरिनाम करते हुए नाचो, कोई व्यक्ति नाचना चालू करे अपने आप रोटी कपड़ा मकान आएगा। वो कोई दूसरा काम करने की जरूरत नहीं है इससे, केवल हरिनाम से। लेकिन याद रहे निराशत सुखे रे, सुख किसमें? निराशी रहने में। जो भी आया भगवान की कृपा से, उनको भगवान को ऑफर करके ले लिया, वो व्यक्ति सुखी है संसार में। बाकी तो आशा पर आशा, कितना धन है फिर भी आशा में लोग मर रहे हैं। भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं कि नामेर बालाई छेड़े रे, उन नाम से ही बला छाड़ेगी, माया रूपी जो बला है वो बला वो नाम से जाएगी, हरि नाम से ही वो बला जाएगी। कहते हैं विनोद बोले जाई लये नामेर बालाई रे। तो भक्ति विनोद ठाकुर, वाह इस नाम का तो वालाई लेना चाहिए, खूब वालाई ले उनको। ठाकुर भक्ति विनोद की जय। तो आज से हम लोग ये प्रारंभ करते हैं श्री नामाष्टकम अथवा श्री नाम स्तोत्रम। श्री रूप गोस्वामी पाद द्वारा रचित ये नाम स्तोत्र है, उसमें लिखा गया है कि निखिल सतिमौली रत्न माला द्युति निराजित पाद पंकजांत अयि मुक्त कुलै रूपास्यमानं परितस्त्वां हरिनाम संश्रयामि, परितस्त्वां हरिनाम संश्रयामि। उसका अनुवाद इस प्रकार है कि हरिनाम मैं आपका सर्वतो भाव से आश्रय करता हूँ, क्योंकि आपका ये महत्व विचित्र है, आपकी जो महिमा है वो अत्यंत अद्भुत महिमा आप रखते हैं। देखो समस्त सुतियों की मुकुटमणि उपनिषद स्वरूप कहते रत्नों की माला से चमचमाती हुई कांति द्वारा आपकी आरती उतारी जाती है, वो भी आपके नाखूनों की आरती, वो श्रुति के मुकुटमणि उपनिषद उतारते हैं। क्या महिमा लिखे, ये लोग के हृदय में जो महिमा चढ़ती है अद्भुत महिमा है। तुंडे तुंडावली लब्धे चैतन्य चितामृत की घटना है यही रूप गोस्वामी पाद। जब उन्होंने विदग्ध माधव ग्रंथ लिखा था, वो लिख रहे थे, तो ये दोनों ग्रंथ लिखते हुए विदग्ध माधव और ललित माधव, ये दो ग्रंथ श्री रूप गोस्वामी पाद ने लिखा है। और जब वो आ रहे थे वृंदावन से, तो वो आते समय उनका लेखन कार्य पुरी में भी किए, महाप्रभु के दर्शन के लिए पुरी जा रहे थे वृंदावन से, तो वहाँ उन्होंने कुछ लेखन कार्य किया। चैतन्य महाप्रभु ने पूछा रूप आजकल तुम क्या लिख रहे हो? बोलते मैं तो कुछ ललित माधव और विदग्ध माधव नामक ग्रंथ लिख रहा हूँ। तो महाप्रभु ने कहा कि ठीक है, तो उसका जो मुखबंध श्लोक है उनको पाठ करो, जो उनका पहला श्लोक क्या है, तब तुंडे तुंडावले लब्धे, इस श्लोक की जो सुना तो आश्चर्यचकित हो गए सब लोग। उन सभा में आप लोग जानते हैं उन सब अर्थ को, इससे दोबारा उसका विवेचन ठीक नहीं है, जरूरत पड़ने पर हम लोग उसको भी ले लेंगे, लेकिन अभी हमारी स्थिति ये नहीं है। जो वो लोग गान करते हैं उन्होंने क्या आस्वादन किया होगा उनको, वो बोलते हैं मुख से जैसे वो निकलता है, वो निकलने के साथ हजारों मुख की कामना होती है, तुंडावली लब्धि, हजारों मुख की इच्छा उत्पन्न। खैर वो एक और महिमा है, तो वही रूप गोस्वामी पाद ये महिमा को लिख रहे हैं। इन जो 3 दिन में हम लोग आस्वादन करेंगे 8 श्लोकों का, अद्भुत श्लोक है। तो वो कहते हैं कि जो
समस्त श्रुतियों के मुकुट मणि जिनको बोलते हैं उपनिषद, वो उपनिषद रत्नमाला के तुल्य है। सारा सार वेदव्यास महाराज ने उन श्रुतियों के सार को ये उपनिषद में भर दिया है। उन उपनिषदों से उनकी कांति के द्वारा हरिनाम के नख की आरती उतारी जा रही है, उसका अर्थ समझना चाहिए। ये जितना भी वेद वेदांत लिखा गया है वो हमारे हित को ध्यान में रख करके वेदव्यास महाराज ने लिखा है, और इतना विस्तृत नहीं पढ़ करके उनको थोड़ा करके उपनिषदों में दिया है, सार रूप में, सूत्र रूप में उपनिषद में दिया है। और वो उपनिषद जो है, वो उपनिषद का सार या वो उपनिषद स्वयं उनकी आरती उतारते हैं हरि नाम की। क्या महिमा लिखे हैं, कहते आपके चरण के अंत भाग की अर्थांत नखों की आरती उतारी जा रही है जिनके द्वारा, और मुक्त मुनिगण जो भी है वो कहते आपकी उपासना करते हैं। मुक्तों को क्या उपासना करनी है, लेकिन मुक्त नहीं, मुक्ति भी उपासना करती है। पद्म पुराण में पाताल खंड में यह बात लिखी गई है। एक युगधामा नामक एक ऋषि जिन्होंने एक कल्प पर्यंत सूखे पत्ते खा करके उन्होंने भगवान का चिंतन किया था, वो भी चिंतन में उन्होंने राधा कृष्ण को गलबाही देते हुए ऐसा चिंतन किया था। कितना, एक कल्प पर्यंत। ऐसे ही एक जुगतपा नामक एक दूसरे व्यक्ति की भी कथा है, जब वो भी सूखे पत्ते खा करके नव कल्प पर्यंत उन्होंने तपस्या किया था, और एक बार घूमते हुए उन्होंने देखा तो एक सुंदर सरोवर था, उनको रास्ते में एक सरोवर मिला, जंगल में, घना जंगल था, कोई नहीं था। उन्होंने देखा सामने तट पर एक अद्भुत स्त्री तपस्या में रत थी, उनके अंग से कांति निकल रही थी, उनकी दीप्ति के कारण ये सब जगमगा रहा था पूरा सरोवर। वो कुतूहलवश वो उनके पास गए, तो उन्होंने जाकर के ऋषि ने पूछा, उनकी सुंदरता देख करके वो हैरत में डूब गए, और उन्होंने पूछा कि आप कौन हैं और आप इतनी घोर तपस्या क्यों कर रहे हैं, और इस घने जंगल में कोई मनुष्य है नहीं और आप तपस्या में रत हैं। उन्होंने कहा उन स्त्री ने कि मैं ब्रह्म विद्या हूं। क्या हूं? मैं साक्षात ब्रह्म विद्या हूं। तो ब्रह्म विद्या तपस्या करती है? बोलते हैं हाँ, मैं वृंदावन में भगवान की लीलाओं के दर्शन के लिए तपस्या कर रही हूं, उन कृष्ण का साक्षात्कार के लिए मेरी लालसा है कि मैं उनका तपस्या, अरे ब्रह्म विद्या साक्षात तपस्या करती है जिनका दर्शन प्राप्त करने के लिए श्री कृष्णचंद्र का और महाप्रभु की कृपा से हम बद्ध जीवों को, उनमें पापी से पापी जीव को भी गिफ्ट में मिल जाता है, केवल थोड़ा हरिनाम जब कोई व्यक्ति कर ले, इसी से इन सारी बड़ी बड़ी तपस्या से जो फल नहीं मिलता है वो फल प्राप्त कर सकते हैं। जो ब्रह्म विद्या को प्राप्त हुआ कि नहीं हुआ उसका वर्णन नहीं है वहां पर। जैसे उद्धव महाराज को ब्रज में वो तिनका बने, लेकिन उनको वो तिनका बनकर के उनकी कृपा मिली कि नहीं मिली ये वर्णन नहीं है, लेकिन ये निश्चित है कि कोई व्यक्ति अगर हरि नाम की महिमा का श्रवण करके हरि नाम लेना चालू करेंगे गौरांग महाप्रभु की और शिल प्रभुपाद महाराज, हमारी परंपरा की कृपा आसानी से प्राप्त कर लेगा, एकदम आसान, उसमें दो राय नहीं है, लेकिन हमारा मन इसको मानता नहीं।
बारंबार वो उत्थित उठ उठ करके प्राकृत उन स्नेह से आबद्ध होकर के उस स्नेह में डोलता रहता है, वो चित्त स्थिर नहीं हो पाता है हरि नाम में। इसलिए इन महिमा की बहुत आवश्यकता है। उन सुनना कहते हैं कि आपके उन मुनिगण मुक्त कुलर उपास्यमानम, ये नाम प्रभु, उन मुक्त कुल भी आपकी उपासना करते हैं, जो मुक्त हो गए हैं वो भी आपकी उपासना करते हैं। और हमको मुक्ति के लिए थोड़ा सा भी परेशानी नहीं है, कहते थोड़ा थोड़ा सा नामाभास से मुक्ति तो व्यक्ति को ऐसे ही गिफ्ट में मिल जाती है। सांकेतम हेलनम वा भागवत में लिखा गया है, कोई व्यक्ति नामाभास संकेत के द्वारा या अवहेलना के कारण लेता है नाम को, तो मुक्ति तो ऐसे ही उनके पास आ जाती है। तो अद्भुत महिमा रूप गोस्वामी बाद इसमें लिखते कि पतितस्ताम हरिनाम संशयामि, इसलिए हे हरिनाम प्रभु मेरा तो कोई मात्र आश्रय है तो केवल आप है। इतने बड़े आचार्य और इतने विद्वान जो आज कोई भी इसी प्रकार का रचना नहीं कर सके, 500 साल पूर्व उन्होंने जो रचना किया था अक्षामृ सिंधु उज्ज्वल नीलमणि उत्कल वल्लरी जैसे जो पुस्तक उन्होंने लिखे हैं, उस पुस्तक को पढ़ने मात्र से कोई व्यक्ति को पता चल जाएगा कि ये अप्राकृत काव्य है, प्राकृत काव्य नहीं। लेकिन हमारा सद्भाग्य ये है कि देखिए इतने घोर कली काल में ऐसे आचार्य इस प्रकार की जो महिमा का गान करते हैं और उसी को अपना जीवन प्राण बना लिए हैं। और सनातन गोस्वामी पाद कहते हैं, वो कहते हैं सनातन गोस्वामी पाद तो जीवनम भूषणम में इन हरिनाम को कहते हैं, हरिनाम केवल ना अमृत समान नहीं है, वो मेरा जीवन और मेरा आभूषण भी है। हमारे आचार्य को देखिए और वही हरिनाम हमारे पास लब्ध है, हमारे हाथ में है, अमलकवत हाथ में है, कोई दूर जाने की जरूरत नहीं है। ये इस्कॉन से कोई बाहर है इनके लिए हो सकता है कि दूर है, लेकिन हमारा तो हस्तगत है। अगर फिर भी हम उसको नहीं ले सकते हैं तो इससे बड़ा दुर्भाग्य हमारा और कोई नहीं हो सकता है। आइए हम थोड़ा इसका आस्वादन करने के लिए हम लोग इतर श्लोक में जाते हैं। बहुत सुंदर बात लिखी है, कहते हैं कि हे विष्णु ते तव नाम चित्त चित्त रूपम अतैव मह स्वप्रकाश रूपम तस्मात् अस्य नामन आ ईषद्धि जानंत न तु सम्यक उच्चार महात्मय आदि पुरस्कारेण तथापि विभक्त ब्रुवाणा केवलम तत् अक्षरा अभ्यासात मात्रम कुर्वाणा सुमतिम तद विषयम विद्या भजामहे प्राप्नुम। ये तो वैदिक मंत्र है, उन वैदिक मंत्र का विस्तार जीव गोस्वामी पाद ने भागवत संदर्भ में दिया है। बहुत तो सुंदर इस संदर्भ में कुछ बातें लिखी हुई है। वो मंत्र इस प्रकार है, ओम आहस्य जानंतो नाम चित भक्तन महस्ते विष्णुर सुमतिम भजामहे ओम तत्सत। ये मंत्र है। उस मंत्र की व्याख्या करते हुए हमारे आचार्य तत्वाचार्य जीव गोस्वामी पाद बता रहे कि हे विष्णु तेतव नाम चित्त, आपका जो नाम है आपकी तरह चिन्मय है, चित्त स्वरूप है। हे विष्णु आपका नाम चित्त स्वरूप, अतैव मह स्वप्रकाश, इसलिए वो आपकी तरह स्वप्रकाशित या अपने स्वतंत्र व्यक्तित्व रखने वाले हैं। हरिनाम, हरिनाम किसी के ऊपर भी कृपा कर सकते हैं,
वो परम स्वतंत्र है भगवान की तरह, क्योंकि भगवान का नाम है इसलिए भगवान की तरह वो स्वतंत्र वस्तु है। वो किसी के ऊपर भी कृपा कर सकते हैं, लेकिन किसके ऊपर करेंगे? लेने वाले के ऊपर करेंगे, या जो वस्तुतः भगवान के चरणों में शरणागत है उनके ऊपर नाम की कृपा होगी। उसकी व्याख्या में कहते हैं कि तस्मात अस्य नाम आ ईर्षद अपि जानंत, कहते हैं उनके विषय में उनकी महिमा को कुछ भी नहीं जानने वाला व्यक्ति भी उनको रटता है, कुछ नहीं जानता है लेकिन रटता है, और रटने मात्र से वो फल देता है। जैसे उन लुटेरा, क्या नाम दस्यु का, वासुदेव का नाम था, वासुदेव दस्यु, वाल्मीकि का नाम क्या था, रत्नाकर, रत्नाकर दस्यु, वो देखिए वाल्मीकि जी बाद में बन गए, उन्होंने नाम क्या जपा था, वो राम राम बोलना सिखाया था नारद जी ने, लेकिन पूरा जीवन सबका खून बहाया, मरा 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 मरा, बोले कोई बात नहीं, नाम प्रभु ने कृपा कर दिया, न महिमा कोई पता था कुछ नहीं, वो क्या लूट खसेट करने वालों को क्या महिमा पता है और क्या वो शास्त्र जानते हैं, लेकिन बाद में शास्त्र लिख दिया और ऐसा लिखा कि भगवान को उसके लिखे हुए अनुसार लीला करनी पड़ी। ये अद्भुत बात है। वो किससे हुआ? नाम की महिमा से। केवल नारद जी का थोड़ा संग और नाम का स्पर्श मात्र उनकी जिह्वा ने किया, वो भी उल्टे रूप में, उल्टा जपा, तो सीधे जपने वाले मनुष्य को क्यों नहीं होगा है? हम तो सीधा जप करते, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम इतना सुंदर रूप से जप करने के बावजूद भी हमारा आखिर क्यों नहीं हो रहा है, उसकी बात भी आएगी, हम लोग उस कथा को भी लेंगे, चूंकि हमारी कथा है, हमारे लिए ये नाम का प्रभाव है। ये जो कुछ भी महिमा गाया जा रहा है वेद शास्त्र हमारे आचार्य के द्वारा, केवल हमारे लिए गाया है, इस परंपरा का जो आश्रय करते हैं उनके लिए ये महिमा पहले से पूर्व के आचार्य ने गा के रखी इस महिमा को। वो कहते हैं कि न तो सम्यक उच्चार, वो पूरा पूरा उच्चारण भी नहीं करते हैं, न तो उनका महिमा जानते हैं न तो पूरा उच्चारण करते, तो कहते हैं महात्मा आदि पुरस्कारेण तथापि विभक्तन ब्रुवाणा केवलम तद अक्षराभ्यास समात्र कुरवाणा, कहते हैं केवल वो अक्षर का मात्र उच्चारण कर रहे थे, जैसे हम लोग केवल अक्षर मात्र का उच्चारण करते हैं, उनकी महिमा को नहीं समझते, अगर महिमा को समझे हैं तो एक सेकंड जीभ से नाम सूखेगा तिरोहित नहीं होगा, अगर महिमा को समझ लिया तब तो जीभ कैसे रुकेगी, वो नाना प्रयत्न के बाद भी चैतन्य महाप्रभु रोक करके रखते थे। गोपाल गुरु गोस्वामी जब 5 साल के बालक थे उस टाइम चैतन्य देव पेशाब करने जा रहे थे, तो बोलते गोपाल मैं जरा पेशाब करके आता हूँ, और उन्होंने अपने जीभ को दांतों से पकड़ करके रखा और आ करके गोपाल को इशारा किया, थोड़ा पानी दो पानी दो पानी, हाथ में पानी दो, हाथ में पानी लिया, कुल्ला किया, महाप्रभु ने आचमन किया, छिड़का उनके बाद में वो स्वस्थ तो बोलते हैं। वो बालक ने पूछा महाप्रभु जी आपने जीभ को क्यों पकड़ के रखा था? बोले वो मानती नहीं है, जबरदस्ती उच्चारण करती है और इतने जघन्य कार्य करने के लिए मैं जा रहा हूं और फिर भी उच्चारण करती है। तो गोपाल ने पूछ लिया, बोले महाप्रभु आप जीवा को रोके, अगर उसी टाइम अगर किसी का मृत्यु हो जाए तो? बोले तू गुरु है बेटा, मेरा गुरु तू है, क्योंकि तू नाम का महिमा जानता है,
बोले देश कालादिन नियम कोई नहीं है हरिनाम में। महाप्रभु ने एक बालक की वाणी से ये कहलवाया है कि कितना बड़ा महिमा महाप्रभु ने अपने से उनका महिमा बताया, महात्म्य बताया। इन सारी बातों हमारे हृदय में एक के बाद एक चढ़नी चाहिए। अगर किसी को ठीक प्रकार से और उत्सुकता से जप करना है तो इन नाना प्रकार का महिमा उन जप करने के टाइम जप की महिमा उदित प्रकटित कराइए, उनको याद कीजिए। बहुत सरल उपाय है। अगर नाम में किसी का रुचि उत्पन्न नहीं होता है तो नाम लेते समय महिमा स्फुरित हो माइंड में और नाम चालू रखे और चित्त को महिमा में जाने दे, कोई बात नहीं। वो क्या स्मरण कर रहा है? नाम की महिमा को। उच्चारण क्या कर रहा है? आंख कभी नहीं मूंदेगी। आंख तब मूंदती है जब हम विषयों का चिंतन करते हुए जप करते हैं। नींद कब आती है? जब जप में मन नहीं रह करके मन बाहर जा रहा है तो हरिनाम विचार करेगा, अरे ये दुखी हो जाएगा, दुखी सो जाए तो ठीक है। अरे बेचारा दुखी हो जाएगा, सोने दो उनको, तो सुला देता है, दुखी नहीं करना चाहता। अरे संसार का चिंतन से दुखी होगा, अरे ये नहीं मिला वो नहीं मिला, तो बोले दुखी मत हो, सो जाओ जगह पर, सो जाओ, सुख है कि नहीं? कितना सुख है हरिनाम में। वो दुखी नहीं होने देते जीव को, नहीं ये दुख प्राप्त नहीं करना चाहिए इसको, गलत चिंतन करके इसलिए सो जाए वो ठीक है, उठ करके वापस चपेगा हरे कृष्ण बाकी दूसरे विचार न करे, इसीलिए सोना आता है। लेकिन वही हमारा रोना है, वो जप में सोना ही हमारा रोना है। यही रोते हैं, प्रभु जी क्या उपाय करे है? उपाय है उस टाइम महिमा का चिंतन, क्या दिक्कत है? मन जब भौतिक विचार में जाएगा तो 100% नींद आएगी, लेकिन क्यों वो हरिनाम की महिमा है वो सुला देगा, दुखी नहीं होने देगा बेचारे को। लेकिन अगर चिंतन किया महात्मा का, आप देखिए अध्यक्ष हृदय में कैसे चमत्कार होता है, हरिनाम कैसे चमत्कार उठाता है हृदय में, आप देखिए। बस लेकिन चाहिए, और इसी प्रकार भले ही मन इधर उधर जाता है लेकिन अगर कोई व्यक्ति इस उपाय में लगा हुआ है तो एक ना एक दिन उन नाम की कृपा को प्राप्त कर लेगा, इसमें दो राय नहीं है। लेकिन जग करके लेंगे तब, इसलिए जागृत रहना बहुत जरूरी है। हाँ ये कहते हैं कि देखिए, न कुर्वाणा सुमतिम तद विषयम विद्या भजामहे प्राप्नुम, कहते तद अक्षराभ्यासात मात्र, केवल अक्षर का अभ्यास अभी हम लोग जो कर रहे हैं वो क्या है? अक्षर का अभ्यास है, लेकिन हमारा अभ्यास भी ठीक से नहीं होता है, न तो महिमा और न तो अभ्यास और न तो वैराग्य। और भगवद गीता कहते हैं एक श्लोक में बोलते हैं कि योगी को क्या करना चाहिए, वैराग्य न अभ्यास है ना, दो वस्तु लिखा चित्त में, वैराग्य और अभ्यास, ये बहुत आवश्यक है अभ्यस्त होना। वो कैसे हम लोग अभ्यस्त होंगे उसकी भी शिक्षा हम लोग प्राप्त करेंगे, किसका अभ्यास हमको कैसे होगा। चित्त में वैराग्य तो उनमें थोड़ा आसक्ति निर्माण होने से होगा, लेकिन यह लिखा है कि केवल तद अक्षराभ्यास मात्रम, उन अक्षरों का वो अभ्यास कुर्वाणा सुमतिम तद विषयम विद्या भजामहे प्राप्नुम, वो धीरे धीरे उन अद्भुत जो अप्राकृत विद्या है उन विद्या को, भक्ति को धीरे धीरे, वो भक्ति ही विद्या है, वो भक्ति को वो धीरे धीरे
अपने हृदय में वो प्राप्त कर लेगा उन अप्राकृत विद्या को। सुमतिम तद विषयाम, उनकी बुद्धि धीरे धीरे अक्षरों बने ही अक्षर का मात्र उच्चारण करते हैं, न महिमा जानते कुछ नहीं, न केवल कुर्वाणा और सुमतिम तद विषयाम। उनकी मति धीरे धीरे उन विद्या में लग जाएगी, उन अध्यात्म विद्या जो वस्तु तो वैराग्य विद्या है। और वैराग्य विद्या क्या है? निज भक्ति योगम चेतन महाप्रभु के विषय में सर्वम भट्टाचार्य श्लोक, वैराग्य विद्या निज भक्ति योगम शिक्षार्थम एकम, एकदम शिक्षार्थम, उन वैराग्य विद्या का शिक्षण देने के लिए। और वो वैराग्य आएगा कहाँ से? ना चित्त जब हरि नाम का आस्वादन करेगा आपने आप, वैराग्य जरूरी नहीं सीखना, कोई जरूरी, जितनी आसक्ति उसमें निर्माण होगी उतनी अनासक्ति जगत के विषयों में होगी, जीव के चित्त में, ये दोनों एक साथ में होता है। चिंता का कोई बात नहीं, हमारे हाथ में जो साधन रखा है वो इतना सक्षम साधन उन निर्बल लोगों को दिया जाता है। महाप्रभु ने अत्यंत कुश्चित लोग जान करके, कलयुग के जो जीव है अत्यंत कुश्चित जान करके अत्यंत सरल उपाय हमारे हाथ में रख दिया है। कोई विद्या का जरूरत भी नहीं है, कोई उपनिषद इत्यादि का जरूरत नहीं है, कोई ज्यादा पढ़ाई का आवश्यकता नहीं है, केवल अक्षर अभ्यास मात्रम जो हमारा अभी चल रहा है। कभी अभ्यास चलता है तो कभी हम सो जाते हैं, बस वो सोना रुक जाए अभ्यास चले, बस अपेक्षा है मात्र उन अभ्यास से चले। केवल कुर्वाणा सुमतिम तद विषयाम विद्या बजा मैं प्राप्नुम, उन वैराग्य विद्या को जो निज भक्ति योग है उनको प्राप्त कर लेंगे। कहते हैं यत तदैव प्रणव्यंजितम वस्तु सत् स्वतः सिद्धिम इति, इसी प्रकार कहते हैं इन प्रणव युक्त भगवान का प्रत्येक नाम अपने में पूर्ण है, उसमें प्रणव अपने आप लगा हुआ है, ओंकार का जरूरत भी नहीं है, केवल हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। तो कहते हैं प्रणव व्यंजितम वस्तु सत् स्वतः, उन स्वतः वो हरिनाम उनके सामने उन ओम तत् सत् इत्यादि जो कुछ भी है सामने उड़ेल देगा, जाइए ले जाइए गिफ्ट में, क्या महिमा लिखी है हमारे आचार्यों ने। वो कहते हैं कि सिद्धि मिति अतएव भय द्वेष आदो श्री मूर्तिर स्फूर्ति देव, ये तब तक कह दे कि कोई भय से या द्वेष से भी करे, अभी अभी छोड़िए, अभी तो हद कर दिया जीव गोसाई बाद ने, बोले द्वेषाद अपि, हृदय में द्वेष रख कर के भी कोई करे करे बस सोए न, भयाद भय उत्पन्न होता है तभी भी करे, द्वेषाद द्वेष उत्पन्न है तभी भी करे, हरि नाम करे बस पर करे है? तो करने से कैसे स्फूर्ति संकेत दाव अस्य मुक्ति दत्तम श्रूयते, जीव गोस्वामी बात कहते शास्त्र में सुना गया है, मैं ऐसे ही बात नहीं कर रहा हूं है? क्या सुना है? बोले सांकेत्य केवल संकेत मात्र से हरिनाम पूरा फल देने वाला होता है, अजामिल उनका साक्षी है, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, युग धर्म नाम संकीर्तन की, शिल प्रभुपाद की, श्री रूप गोस्वामी पाद की, चैतन्य महाप्रभु की जय, निदाई गौर हरि प्रेमानंद।